हाँ? इसीलिए हम उसके साथ जा रहे हैं। वो सब ठीक है, पर क्या पहले आप लोग कभी इस रास्ते से गुजरे हो? इस रास्ते से तो कभी गए नहीं है, पर ये जंगल थोड़ा भयंकर है, ऐसा सुना है मैंने। भयंकर है क्या? पर क्यों? मतलब लोग तो तरह तरह की बातें बताते हैं इस जंगल के बारे में। क्यों? यहाँ कोई भूत वूत रहता है क्या? बस ये बातें बंद करो। वैसे भी मुझे बहुत डर लग रहा है। अरे रुको भाई लड्डू गोपाल, बेकार में मेरे मन में शंकाएं पैदा मत करो। पहले मुझे बताओ इस जंगल में है क्या? ज्यादा कुछ नहीं रामा कृष्णा, इस प्रदेश में कुछ प्रजाति के क्रूर जंगली लोग रहते हैं भाई। हम जैसे लोग उनको दिख जाए तो फिर वो शिकार करके खा जाते हैं। अरे ये सब बातें अभी छोड़ो भी। बताता हूँ। लग रहा है वो क्रूर जंगली लोगों ने हमें घेर लिया है। अब हम सब तो मर ही गए। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीस तिहुँ लोक उजागर रामदूत अद्भुत बलराम अंजनी पुत्र पवन सुत नामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमति निवास सुमित के संग। बचा लो प्रभु बचा लो। अरे बाप रे, मैं तुम्हारे लिए आ गया हूँ लड्डू गोपाल। लड्डू गोपाल का डर भी उसी की तरह बड़ा है। रामकृष्णा, ये शैतानी अब बस भी करो। वो देखो हमारे लड्डू गोपाल बेचारे कितने डर रहे हैं। हाँ? रामकृष्णा, फिर से शुरू हो गए तुम। इस बार आपको मेरी बात माननी पड़ेगी, क्योंकि मुझे भी कुछ विचित्र सी आवाजें सुनाई दे रही हैं। ऐसा क्या?